तो भाई अभी नेहरू प्लेस पे आ गए हैं राणा क्रिएशन का टेक्सचर असेंबल करने के लिए। तो अभी ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कौन सा पीसी लेने वाले हैं। नहीं इस तो भाई हम आ गए AVS इन्फो मीडिया पे। ये एक जानी मानी शॉप है यहाँ नेहरू प्लेस के अंदर। तो मोस्ट प्रॉब्ली हम यहीं से अपना कंप्यूटर असेंबल कराएंगे। तो देखते हैं अभी। तो भाई अभी हमें AVS भीड़ काफ़ी अपने नंबर का वेट कर रहे हैं। देखिए जैसे नंबर आएगा उसके बाद करते हैं। नॉर्मल कैबिनेट मुझे मजबूत चाहिए, स्ट्रॉन्ग कैबिनेट चाहिए। उसके हिसाब से वो चाहिए ना 450 पावर होती है ना SMPS की। हाँ नहीं मुझे हैवी ले रहे तो उसके हिसाब से हैवी ठीक है। और ये है आपका i7 9 सस्ता वाला ग्राफिक को है। अनिल जो मैंने बोर्ड दिया ना आपको, मैंने सिर्फ 2 रन स्लॉट वाला दिया। ठीक है, लेकिन मैंने ये कहा ऐसे कि लालच नहीं करें। मैंने कहा 4 रन स्लॉट वाला दे देता हूँ, आगे काम आ जाएगा। बढ़िया बढ़िया। 6500 रुपये मैंने उसी प्राइस पे कर दिया। दिखाता हूँ ये बढ़िया है ना कि मतलब और अपग्रेड करना चाहेंगे। और ये है 4 रन स्लॉट, ये गेमिंग के आप एडिटिंग सब कुछ कर सकते हैं। तो ये अनिल भाई है हमारे AVS इन्फो मीडिया के। इनसे आके कांटेक्ट करिए। कॉन्टैक्ट नंबर तो हमारा सिस्टम फाइनली रेडी होने वाला है। हमने पेमेंट कर चुके हैं और अच्छे खासे अमाउंट की इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं हम। तो हमने सामान लिया है AVS इन्फो मीडिया से। ये हमारे पीछे खड़े हैं अनिल भाई, इनके थ्रू लिया है हमने। बेस्ट बंदा इन अभी जब सिस्टम आएगा तो दिखाएंगे हम किस तरीके से होने वाला है सब कुछ। और भी 45 यहाँ रखते रहे, यहाँ रखते रहे। कोई नहीं भैया दुकान पे आगे सर मेहरबानी। 5 से 10 मिनट रुक जाओ। वो तेरी के एलमीडिया की तरफ से फोन गिफ्ट मिल गया। दिमाग यहाँ से एंगल सेट ही बैठ रहा है थोड़ा जगह। एक साल मेरे पास KVM का मॉडल देखो। क्वालिटी लेगा ना मेरी गाड़ी में लगा दो, यहाँ पे गर्मी बहुत होती है। घूमता हुआ So guys, finally we are done for the system assembling and हमारे भाई रवि राणा
सिस्टम ले आते हुए। उम्मीद करेंगे इनसे बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों इतना ही, उम्मीद करूँगा ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब।